हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ज्योति ब्लॉग। सो फ्रेंड आज ब्लॉग रे मु आपण मानक गोटे पार्सल अनबॉक्सिंग देखी जोटा कि मेसोरू मो पाखक किसी समय पूर्व गोटे पार्सल आसाला। तो मु बहुत व्यस्त थी खोलने को केमती क्वालिटी कौन आसी। तो मु आसु आसु जस्ट 10-15 मिनट पर अनबॉक्सिंग कली दैटी मुझे सामने ही अनबॉक्सिंग करुँची। तो देखो ये जोटे कि मो पाखक नेल फाइलर मु ऑर्डर करी बाय वन गेट वन फ्री वाला आसी। तो यार प्राइस मो डिटेल्स सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करदेवी। आपण मैंने देखिए से लिंक भी देदेवी, आपण मैंने लिंक थ्रू नहीं पारे। क्वालिटी हिसाब से देखा गले बहुत बढ़िया अच्छी स्किन प्लस यहाँ तो बहुत बढ़िया क्वालिटी अच्छी। आ नेल फाइलर भी बहुत सुंदर शार्प अच्छी। तो आपण मैंने नहीं पारे ऑर्डर चाहिए निश्चित रूपे करेंगे। तो आज ब्लॉगटी आपको केमी लगला आपण मैंने निश्चित रूप मत कमेंट्स करके जनइबे। जदि चैनल नया तो चैनल टी निश्चित सब्सक्राइब करेंगे। तो चलते आपण मानी नेक्स्ट वीडियो किसी नुआ प्रोडक्ट मुझे नहीं आसूँ। आज वीडियो ये समाप्त करवा केमी लगे निश्चित कमेंट्स करके जनइबे। तो चलते आज ये टेक केयर एंड बाय बाय।